ये कहानी है बिहार के गया डिस्ट्रिक्ट के एक छोटे से विलेज सोहाईपुर टुंगेश्वरी हिल्स के नीचे बसा हुआ एक गांव का, जहां लोग बेसिक लाइफ के लिए स्ट्रगल करते हैं। वहां से एक बंदा यूट्यूब से दुनिया जीतना निकला है। हमारे एक पुराने सब्सक्राइबर और नए सपने देखने वाले कस्टमर जिन्होंने कांटेक्ट किया गेमर्स वर्कशॉप को एक सिंपल विश के साथ। मुझे एक फुल वाइट 8 ईयर गेमिंग सेटअप चाहिए अंडर 1,60,000। और इस मिशन में उन्होंने इंडिया के टॉप टेक मार्केट्स मुंबई और नेहरू प्लेस सब जगह रिसर्च किया, बट फाइनली उन्होंने ट्रस्ट किया गेमर्स वर्कशॉप पर। और हम लाए हैं एक 1,60,000 का पीस लेवल सेटअप। अब बारी है पार्ट्स के दर्शन की। For motherboard, we chose the MSI C790 Gaming Plus Wi-Fi premium motherboard, high-end chipset, latest DDR5 और PCI Gen 5 support के साथ आता है। और built-in Wi-Fi 6E means no external adapter needed। Intel Core i5 14600K, 14 cores, 20 threads, गेमिंग और एडिटिंग दोनों में दमदार। और सबसे बड़ी बात, ये चिप ओवरक्लॉकेबल है, तो फ्यूचर में और भी पावर मिल सकती है। बिल्ड फैक्ट, सेम क्लास एज i7 12th Gen इन परफॉर्मेंस बट विथ बेटर एफिशिएंसी। अनबॉक्सिंग के बाद अब बारी थी असली मैजिक की। इंस्टॉलेशन स्टार्ट हुआ पेशेंस और प्रिसिजन के साथ। सबसे पहले हमने केयरफुली इंसर्ट किया इंटेल का बीस्ट i5 14600K, XPG Lancer RGB 16GB DDR5 6000 MHz, RGB के साथ DDR5 की स्पीड, लैग फ्री एडिटिंग, स्मूथ गेम प्ले और फाइट थीम में परफेक्टली ब्लेंड होती है। For the GPU, we went with the Asus RTX 5060 Ti 16GB GDDR7 OC White Edition, सबसे ज़्यादा अवेटेड GPU, 16GB GDDR7 ब्रांड न्यू मेमोरी टाइप और इस OC White Edition का लुक नेक्स्ट लेवल क्लीन। बिल्ड फैक्ट, फर्स्ट मेन स्ट्रीम GPU with GDDR7 memory and future ready with 2K gaming beast। Corsair Nautilus 360mm AIO White, बड़ा रेडिएटर, बेटर कूलिंग। जब 14th Gen हीट करेगा, ये IO उसे एकदम आर्कटिक बना देगा। MSI Mag A750 GL PCI 580 Plus Gold PSU, गोल्ड रेटेड, फुली मॉड्यूलर और PCI 5 रेडी, मतलब फ्यूचर RTX 6000 सीरीज के लिए भी तैयार है। और फाइनली हुआ एक क्रूशियल मोमेंट पोस्ट टेस्ट। जब पाई और स्क्रीन फ्लैश हुआ तो समझ गए ये पीसी फुली अलाइव है। अब इस बीटिंग टेक हार्ट को फिट करना था एक रॉयल फाइट बॉडी में।
GB M27QA ICE 27-inch 165Hz QHD monitor, 1440p resolution plus 165Hz refresh rate, बटर स्मूथ गेमिंग और कंटेंट क्रिएशन में भी कलर एक्यूरेसी टॉप नॉच है। बिल्ड फैक्ट: 90% DCI P3 coverage is great for color grading and design. हमने बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट इंस्टॉल किया ओरिजिनल विंडोज़ 11 और जैसे ही पावर बटन दबाया RGB लाइट ऑन होते ही लगा जैसे एक स्पेसशिप ने लॉन्च किया हो। Amen. फ्री गुडीज टाइम: एक स्टाइलिश एंटी स्पोर्ट्स माउस प्लस कीबोर्ड कॉम्बो और एक वायरलेस कॉस्मिक बाइट एरीज गेम कंट्रोलर, ताकि गेमिंग और कंफर्ट दोनों का मजा ले। SSD लास्ट में डिलीवर हुआ, इसलिए हम SSD ऑन साइट लगाने गए थे। SSD के लिए वी चूज EWD Black SN7100 1TB PCI Gen 4 NVMe SSD। Is Garrison on a... Hey, what are you doing walking around with a weapon? If you don't want us to teach you, get ready to face your maker. Hey, what are you doing walking around with a... तो दोस्तों, ये था एक और रियल बिल्ड स्टोरी जहाँ टेक्नोलॉजी और इमोशन दोनों साथ चलते हैं। अगर आप भी किसी सेटअप के बारे में सोच रहे हो, चाहे गेमिंग हो, एडिटिंग या स्ट्रीमिंग, कांटेक्ट करो गेमर्स वर्कशॉप को। हम सिर्फ पीसी नहीं बनाते, सपने असेंबल भी करते हैं। लाइक करो, शेयर करो, कमेंट में बताओ कैसा लगा ये फाइट बीस्ट, और सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि अगली बिल्ड की स्टोरी हो सकती है आपकी।